हाय फ्रेंड, मैं हूँ पूर्णो। आज आपके लिए लेके आए हैं कैसे करके आप यूएसबी पोर्ट को डिसेबल एंड इनेबल कर सकते हैं। बहुत इजी है, चलिए करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना है क्या, अगर आपका विंडोज़ 8 रहेगा तो ये स्टार्ट में ऐसे करके कर्सर यहाँ पर ले जाएंगे तो ये आपका स्टार्ट का आ जाएगा। विंडोज़ 7 एक्सपी में यहाँ पर आपका स्टार्ट वाला सिंबल रहेगा। तो इसमें राइट क्लिक करना है, सॉरी नहीं हुआ, देन रन। यहाँ पर लिखना है REGEDIT, REGEDIT, ओके। देन ओके, ये आपका खुल गया। थोड़ा इसको छोटा कर लीजिए, ये मैंने छोटा कर लिया। अब आपको क्या करना है, ये आपका लिखा हुआ है लोकल मशीन, देखिए यहाँ पर करंट यूज़र लोकल मशीन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ठीक, इसका साइड में क्लिक किया तो ये वाला आपका ओपन हुआ। यहाँ से आपको जाना है सिस्टम, लास्ट में है सिस्टम। उसके बाद आपको यहाँ पर ढूंढना है यूएसबी पोर्ट। देखिए यूएसबी पोर्ट को ढूंढना बहुत इजी है। यू का सबसे लास्ट में जाइए, देखिए लास्ट में, उसके बाद सेकंड एंड थर्ड नंबर, सॉरी यूएसबी स्टोर, यूएसबी स्टोर में जाना है। देन आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए स्टार्ट लिखा हुआ है, लास्ट से सेकंड में स्टार्ट लिखा हुआ है, यहाँ पर 3 दिया हुआ है, देखिए 3, ये आपका वैल्यू है, वैल्यू ऑफ डाटा 3, मतलब ये आपका एनेबल है। डिसेबल करने के लिए आपको यहाँ पर क्या डालना पड़ेगा, 4, देन ओके। तो आपका यूएसबी पोर्ट डिसेबल हो गया। देन फिर एनेबल करने के लिए डबल क्लिक प्रेस करके यहाँ पर 3 डालना है, फिर ओके, ये आपका इनेबल हो गया। तो ऐसे करके आप आपका यूएसबी पोर्ट को डिसेबल एंड इनेबल कर सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आया तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मतलब फ्रेंड लोग को शेयर कीजिए, एंड सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट, प्लीज़ कीप सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब तक के लिए नमस्कार, नेक्स्ट टाइम कुछ और लेके आएंगे। बाय।